अल्लाह तो दोस्त होता है ना, ऐसा दोस्त जिससे दिल की हर बात की जाती है, और अगर बताने के लिए अल्फाज ना भी हों तो बस चुपचाप बैठ जाओ, वो सब सुन लेता है। दिन ना भी हो तो भी हाजिरी लगवाने चले जाया करें। हो सकता है उसको तुम्हारी हाजिरी इतनी पसंद आए कि वो तुम्हारा दिल बदल दे। हो सकता है वो नमाजों की पाबंदी देखकर कुन की मोहर लगा दे। उसको तो तुम्हारा आना ही पसंद है, उसको तो चलकर आना ही पसंद है। कैसे कह सकते हो कि वो दुआएं कबूल नहीं करेगा? वही तो होता है जब कुछ नहीं होता।